हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आई होप ठीक होंगे। तो सर्दियां आ चुकी है और यदि बच्चों की पहली सर्दी है तो आपको उसका स्पेशली ध्यान रखना पड़ेगा। और आप न्यू मॉम हैं तो अपने बच्चे को थोड़ा सा भी बीमार देख के, जैसे मैं शिवी को थोड़ा सा भी बीमार देखती हूँ तो मुझे बहुत तकलीफ़ होती है। ऐसे यदि इससे थोड़ा सा सर्दी जुकाम भी हो जाता है तो भी बहुत तकलीफ़ होती है। तो हम ऐसे में देख नहीं पाते हैं। एक्चुअली बच्चा जब बहुत छोटा होता है तो उसका इम्यून सिस्टम डेवलप हो रहा होता है, इसलिए वो ज़्यादा बीमारियों से नहीं लड़ पाता है और वो जल्दी से सर्दी जुकाम का शिकार हो जाता है। सर्दी जुकाम किस किस कारण से हो सकता है। एक तो मानसून और सर्दियां हैं तो सर्दी जुकाम तो होने के चांसेस होते ही हैं। इसके अलावा बच्चे खिलौने को पकड़ते हैं, वो खिलौनों पे वायरस होते हैं, जिन हाथों से वो पकड़ते हैं उनको ही वो मुंह में ले लेते हैं, जिनसे वायरस उनके मुंह में चला जाता है और उसके कारण भी यदि इन्फ्लुएंजा वायरस उनके मुंह में जा रहा है तो वो सर्दी जुकाम के शिकार हो सकते हैं। इसके अलावा घर में यदि कोई किसी व्यक्ति को, किसी पर्सन को यदि सर्दी जुकाम है और वो बच्चे के आसपास है, उसके कांटेक्ट में आ रहा है तो भी सर्दी जुकाम हो सकते हैं। तो सर्दी जुकाम से बचने के लिए हमें सबसे पहले कुछ घरेलू उपाय अपनाने चाहिए। जैसे सबसे पहले तो आप बच्चे को माँ का दूध पिलाएं। उसमें इतनी सारी एंटीबॉडीज होती है जिससे वो बच्चे की बॉडी में जाती है और बच्चे के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है। बच्चे का इम्यून सिस्टम जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा वो बीमारियों से उतने अच्छे से लड़ पाएगा। सर्दी जुकाम या कोई भी बीमारी के होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। इसके अलावा आप उसे कंगारू थेरेपी दें, कंगारू मदर थेरेपी, जिसमें आप अपने बच्चे को बच्चे को बिना कपड़ों के अपनी बॉडी के टच करें, कंबल ओढ़कर। तो इससे बच्चे की बॉडी को गर्माहट मिलती है, जिससे बच्चे का शरीर गर्म हो जाता है और सर्दी जुकाम से निजात मिल सकती है। थर्ड है, आप बच्चों को सरसों के तेल की मालिश करें। सरसों के तेल की मालिश करने का तरीका क्या है कि सरसों का तेल लें, उसे गर्म करें, उसमें अजवाइन डाल दें और 3-4 कलियां लहसुन की डाल दें। इसको अच्छे से गर्म करें। जब ये बिल्कुल गुनगुना हो जाए, गर्म करने के बाद ठंडा करें, गुनगुना हो जाए, तब इसको बच्चे की चेस्ट पे, पीठ पे और नाक के आसपास, गले पे आप लगा दें, जिससे बच्चे का जुकाम ठीक हो सकता है। इसके अलावा फोर्थ है, आप बच्चों को अजवाइन पोटली बनाकर बच्चे के पास रखें या फिर उसे सुंघाएं। अजवाइन पोटली बनाने का भी लगभग ये तरीका है कि आप तवे के ऊपर थोड़ी सी अजवाइन लें, उसे सेकें और उसमें लहसुन के साथ सेकें उसे, फिर लहसुन हटा दें और अजवाइन को एक कॉटन के कपड़े में, जो ज़्यादा मोटा भी नहीं हो और ज़्यादा पतला भी नहीं हो, ऐसे कपड़े में उसको डाल के उसकी पोटली बना के बच्चे के पास रखें और उसे थोड़ा थोड़ा सुंघाएं। पोटली गर्म नहीं होनी चाहिए। और उस पोटली से आप बच्चे के चेस्ट पे, पीठ पे सिकाई भी कर सकते हैं। ऐसे बच्चे को सर्दी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। जायफल का भी यूज़ हम करते हैं सर्दी जुकाम में। जायफल लो, उसको गीला करके सिलबट्टे के ऊपर घिसें और घिसने के बाद उसको, यदि बच्चा 0 से 6 मंथ के बीच में है तो उसे आपको चटाना नहीं है, क्योंकि बच्चों को हम दूध के अलावा और कोई चीज़ नहीं दे सकते, जन्म घुट्टी वगैरह कुछ भी नहीं दे सकते इस टाइम। तो जायफल को घिसने के बाद जो लिक्विड, सेमी लिक्विड जो बनता है, उसको आप बच्चे के चेस्ट पे लगा दें और पैरों के तलवे में लगा दें। यहाँ से उसको गर्माहट मिलेगी, क्योंकि जायफल बहुत गर्म होता है। एक और नुस्खा है जिसमें आप पान का पत्ता लें, पान के पत्ते के ऊपर घी या तिल का तेल या फिर सरसों का तेल लगाएं, उसको सेक लें गैस पे। जब वो पत्ता थोड़ा ठंडा हो जाए, मतलब कि ज़्यादा गर्म ना हो, ज़्यादा ठंडा ना हो, तो उसे बच्चे के चेस्ट पे लगाएं। इससे सर्दी जुकाम में राहत मिलती है। इसके अलावा आप बच्चों को स्टीम दे सकते हैं। स्टीम आपको किस तरह देनी है, बाथरूम है, बाथरूम में आप गर्म पानी का शावर ऑन कर दें या फिर पानी को बहुत ज़्यादा बॉईल करके बाल्टी में डाल दें, जिससे उसका जो धुआं निकलेगा, आपको डायरेक्ट स्टीम नहीं देनी है। जैसे इधर धुआं निकल रहा है, बच्चे को इस साइड रखना है, वो स्टीम बच्चे के नाक के आसपास जाएगी तो बच्चे को उससे आराम मिलेगा। इन सब के बाद आती है नेज़ल स्प्रे। बच्चों का जो नेज़ल स्प्रे है वो आप यूज़ कर सकते हैं, उससे जो बंद नाक होती है वो खुल जाती है। अब आपको
करना क्या है इसमें, बच्चों बचाव के लिए क्या करना है, यदि सर्दी जुकाम हो भी जाए तो आप बच्चों के सिर को थोड़ा ऊंचा रखिए ताकि उसे सांस लेने में ज़्यादा तकलीफ ना हो। दूसरा, आप उसे लेयर्स में कपड़े पहनाएं। ऐसे आपको मोटे मोटे स्वेटर नहीं पहनाने हैं, हाफ स्लीव्स टी शर्ट, फुल स्लीव टी शर्ट, ऊपर से इनर पहना दें। जितने आप लेयर में कपड़े पहनाएंगे उनसे बचाव ज़्यादा अच्छे से होता है। आप अपने कमरे को गर्म रखें, बंद रखें। हीटर का यूज़ जब बहुत ज़्यादा सर्दी हो तो ही करें, अदरवाइज़ ना करें। और बिस्तर, जब बच्चा सोता है तो उससे पहले आप बिस्तर को रजाई से ढक के, कंबल से ढक के गर्म कर सकते हैं। यदि वो तरीका नहीं है तो आप वाटर बॉटल होती है, गर्म पानी की जो थैली होती है, उसको उसमें गर्म पानी डालें और बच्चे के बिस्तर को तपा दें। फिर आप चेक कर लें कि वो पानी मतलब बिस्तर ज़्यादा गर्म तो नहीं है, फिर उस मतलब नॉर्मल होने पर उसको बच्चे को लेटा सकते हैं वहाँ पे। कमरे सनलाइट आप बच्चों को दें, लेकिन ज़्यादा सनलाइट, दिन वाली सनलाइट ना दें, सुबह वाली सनलाइट दें, शाम वाली सनलाइट दें। इन सब घरेलू उपचार को करके आप बच्चे को सर्दी जुकाम से निजात दिला सकते हैं। लेकिन यदि ये सर्दी जुकाम आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है तो प्लीज़ वेट ना करें, डॉक्टर से कंसल्ट करें, क्योंकि हम बच्चों को इस तरह से बीमार नहीं देख पाते हैं। इसलिए मैंने एक मेडिसिन किट भी रखा हुआ है शिवी के लिए, तो आप भी अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें और इस तरह की जो ज़रूरी मेडिसिन होती है वो अपने घर में रखें। थैंक यू।